यह है रिकन्फिगरेबल मैग्नेटिक स्लाइम रोबोट। ये दिखने में बिल्कुल वेनम की तरह लगता है। इसे चाइनीज यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग की एक रिसर्च टीम ने बनाया है। इसे बनाने का गोल ये था कि एक ऐसा शॉप बॉडी हो जिसे मैग्नेट से कंट्रोल किया जा सके और जो ह्यूमन बॉडी में जाकर किसी भी चीज को बिना डैमेज के बाहर निकाल सके। असल में यह रोबोटिक नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड से बना है जिसमें मैग्नेट के पार्टिकल्स को मिलाया जाता है। इसे अगर कई पार्ट में काट भी दिया जाए फिर भी यह वापस से जुड़ सकता है। इस मैग्नेटिक स्लाइन रोबोट को बनाने के पीछे साइंटिस्ट्स का कहना है कि इसका इस्तेमाल किसी सर्किट को ठीक करने और इंसानी शरीर की सर्जरी में होगा। अगर आप साइंस या स्पेस में दिलचस्पी रखते हैं